जय हिंद साथियों, मैं अनिल वर्मा, टोहाना डिस्ट्रिक्ट फतेहाबाद हरियाणा। तो साथियों, आज आपके लिए इतना ज़बरदस्त बात लेके आया हूँ मैं, जो बहुत ही बढ़िया टॉपिक लेके आया हूँ। और उस टॉपिक को आपको देखना बहुत ज़रूरी है। और एक बार आप मेरे इस वीडियो को देखोगे तो आपको शायद समझ में आएगा कि मैंने आपके लिए कितना बढ़िया वीडियो डाला है। वीडियो के माध्यम से मैं आज आपको यहाँ का जो पीछे का दायरा दिखा रहा हूँ। यहाँ पे लिखा भी हुआ है बंतनी गॉड फैमिली, बंतनी गॉड फैमिली। यहाँ पे जो लिखा हुआ है कैप्शन में, सामने बोर्ड के ऊपर लिखा हुआ है। इनका सिस्टम क्या है कि यहाँ पे अस्थमा के रोगी है, खांसी के रोगी है, टीबी के रोगी है, फेफड़ों से रिलेटेड या सांस से रिलेटेड कोई भी बीमारी है, उनको यहाँ पे दवाई दी जाती है। कोई दवाई की कॉस्ट नहीं है, सिर्फ यहाँ पे 40 रुपए की यानी 40 रुपए की पर्ची कटती है यहाँ पे। और वो पर्ची कटा के अंदर जाएंगे, अंदर जाके सिर्फ 2 इंच यानी इतनी बड़ी एक मछली होगी, प्रसाद के रूप में मछली मिलती है। और यहाँ पे बाहर थोड़ा दिखाना नरेश, दाएं बाएं, यहाँ पे छोटी छोटी आपको डब्बी मिलेंगी। दिखा दे यार, डब्बी दिखा दे। ये 10 रुपए की 2 डब्बियाँ देंगे, इनके अंदर दवाई डाल के देंगे, जो बाद में घर पे लेके आने के लिए दवाई होती है। वो दवाई के लिए पर्ची भी देते हैं, किस तरह से क्या परहेज है आपका और किस तरह से आपको दवाई लेनी है। तो साथियों, इसके बारे में आप मेरे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा इसीलिए शेयर करना क्योंकि श्वास के रोगी है जो ये हैदराबाद है, और हम आए हैं हरियाणा से, लगभग 1800 किलोमीटर के आसपास आए हुए हैं। और जो हमारे भाई, ये बड़े भाई नरेश कुमार है, रणवीर कुमार है, रणवीर दिखाइए भाई, ये पहले भी 3-4 दफा दवाई लेके गए हैं, इनको पूरा आराम है। और आज मैं पहली बार आया हूँ। तो दोस्तों, इस वीडियो को इसीलिए शेयर करना है कि यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट दवाई है और प्रसाद के रूप में दवाई मिलती है। यानी कि दवाई दी जाती है, 24 घंटे दवाई देते हैं सिर्फ। और दवाई है जो 1 साल के अंदर तैयार होती है। बाकी का जो कोई अगर अंदर आदमी मिलेगा, वो इतिहास हम आपको बताएंगे और मछलियों की भी आपको डिटेल दिखाएंगे। तो साथियों, चलते हैं अभी अंदर। मछली का प्रसाद साथियों, देख सकते हैं मछलियाँ इसके अंदर है और प्रसाद के रूप में यही बांटी जा रही है। यहाँ पे देख सकते हैं, ये देख सकते हैं छोटी छोटी मछलियाँ हैं। और देख सकते हैं लिखा हुआ है मछलियों का प्रसाद। और यहाँ पे लोग लाइनों में लगे हुए हैं, ये देख सकते हैं लाइनों में लगे हुए हैं। साथियों, ये वो मछली है, देख सकते हैं इसके अंदर है, ये देखिएगा। ये मछली है जो दवाई में देते हैं, इसके मुंह में दवाई दी जाती है और फिर सीधे मुंह के अंदर सटा देते हैं, इसमें टपा देते हैं। ये नरेश कुमार अभी ये पुराने खिलाड़ी हैं, ये 5वीं दफा आए हैं। और ये वहाँ से अभी इस बच्चे को निकाल रहे हैं, ये देखिए, ये देखिए। और यहाँ भी दवाई लगा देंगे इनके मुंह के अंदर। अरे अभी नरेश जी के मुंह के अंदर जाएगी। इसको रणवीर को देखें, ये अभी दवाई लेंगे, ये ले लिया है। अभी मेरी बारी है। और देखेंगे यहाँ के इतिहास के बारे में कौन बता सकता है। वहाँ पे जाओ मेन स्टेज पे, उनके साथ वार्ता कर सकते हैं थोड़ी। हाँ।
के पास परमिशन लियो अच्छा अच्छा। तो इतना पड़ता है पूरा बार दुकान बार गया गया ये लो। बच्चियों ये यहाँ पे देखो छोटे छोटे बॉक्स हैं, डब्बे हैं, बिल्कुल छोटे छोटे, 10 रुपए के 2 देते हैं। इन्हों में एक्स्ट्रा दवाई दे देते हैं घर के लिए। ये भी लेके जानी होती है यहाँ से, ये देखो अभी ले लेते हैं यहाँ से। देखें ये दवाई दी है, इसकी छोटी छोटी गोलियां बनानी है 6 और उनको सुखा लेना छाँव में। फिर इसका जो मेन्यू है, मेन्यू में देख के बताएंगे आपको वीडियो में कि ये लेनी किस तरह से और कितने दिन में। तो साथियों हम यहाँ का एड्रेस क्या है सर? हैदराबाद नुमाइश ग्राउंड नामपल्ली। ये आप इसके ऊपर देख सकते हैं, जायसवाल सेवा समिति की तरफ से है ये, और इनके ऊपर सारा एड्रेस लिखा हुआ है। तो साथियों हम यहाँ पे आए हैं, यहाँ पे जो मछली का प्रसाद दिया जाता है तो उसके अंदर जो यहाँ पे फैसिलिटी बनाई गई है वो बहुत ही देखने लायक है। और यहाँ के जो लोकल हैं अंकल जी हैं, उनसे मैं पूछूंगा यहाँ के बारे में, ये बताएंगे, क्योंकि मैं पहली दफ़ा यहाँ पे आया हूँ, मेरे को इसके बारे में नॉलेज नहीं है। और यहाँ पे भाई साहब भी बैठे हैं, इनको यहाँ के बारे में प्रॉपर पता है। तो अंकल जी यहाँ के बारे में कुछ जानना चाहते हैं कि ये कब और कैसे स्टार्ट हुआ है ये? मैं उदय भूषण जायसवाल, जी हमारा हैदराबाद जायसवाल सेवा समिति हाँ जी 2010 में स्थापित हुआ है और यहाँ पे करीब करीब 1 लाख आदमी का भोजन का व्यवस्था करते हैं हम। और नॉर्थ इंडियन, साउथ इंडियन के लिए सब्जी और पूरी रोटी है, वो लोग चावल नहीं खाते हैं और रोटी करते हैं। ऑल ओवर इंडिया से हाँ जी। आते हैं यहाँ पे। तो सर मैं ये पूछना चाहता हूँ, जो ये यहाँ पे मछली का प्रसाद देते हैं दवाई के तौर पे, वो कब स्टार्टअप हुआ उसके बारे में पूछना चाहता हूँ। पहले आप उसके बारे में थोड़ा डिटेल बताना चाहेंगे? ये हर साल मिरक के दिन मछली की दवा दी जाती है, करीब करीब 100-200 साल से देते हो लोग जी। और बेहतरीन गौड़ वर्ग की उनकी फैमिली है, फ्री ऑफ कॉस्ट देते हैं और गवर्नमेंट पूरा अरेंजमेंट करती है यहाँ की जो व्यवस्था है। और ये अस्थमा के लिए दिया जाता है और ये कंटिन्यू 3 इयर्स लेना पड़ता है उनको। जैसा कि अभी लास्ट वर्ष कोरोना की वजह से 2-3 साल से नहीं हुआ प्रोग्राम, इस बार हुआ है। तो जो पेशेंट है वो 3 साल कंटिन्यू खाना पड़ता। जी अंकल जी कह रहे हैं कि कोरोना काल की वजह से, हाँ जी उदयभूषण जी बोल रहे हैं कि कंटिन्यू 3 दफा ये दवाई लेनी पड़ती है। और पीछे जो 2020 में कोरोना काल का जो महामारी आई थी उसकी वजह से बीच में प्रोग्राम ये जो है दवाई देने का ये बंद हो चुका था और अब दोबारा से इसको रिवेन्यू किया गया, दोबारा से स्टार्टअप किया गया है। और लगभग 150-200 साल से इतिहास इनका बता रहे हैं, चल रहा है। और 2010 से यहाँ पे ये अपना भंडारा लगाते हैं, फ्री जो यहाँ पे लंगर चलाते हैं, उसमें इनका बहुत बड़ा सहयोग है। इनके ट्रस्ट ये है जो जायसवाल सेवा समिति की तरफ से। और ये बता रहे हैं कि जितने भी यहाँ पे टीबी के पेशेंट है, अस्थमा के, श्वास के जितने भी पेशेंट हैं वो बिल्कुल ओके हो जाते हैं। 3 दफा दवाई लेनी पड़ती है, 1 साल में 1 बार दवाई लेने के लिए आना पड़ता है यहाँ पे। और ये मुर्गा सिरा कार्तिक के दिन होता है, ये आप कैलेंडर में देख सकते हैं, यूट्यूब पे देख सकते हैं, गूगल पे देख सकते हैं, कहीं भी सर्च करके आप देख सकते हैं कि ये मुर्गा सिरा कार्तिक का दिन जो होता है ये कब होता है, उसको आप कैलेंडर में देखें। उससे 1 सप्ताह पहले आप फ्लाइट से आए, जहाँ या ट्रेन से आए या आप अपनी कार से आए, जैसे भी आ सकते हैं यहाँ पे आए। और लंबी लंबी कतारें लगती हैं यहाँ पे। कल का जो दिन था यहाँ पे लगभग 1 लाख के करीब लोग यहाँ से दवाई लेके गए हैं। फ्री ऑफ कॉस्ट दवाई है, यहाँ पे कोई चार्ज नहीं है, सिर्फ 40 रुपए का टोकन कटता है, यानी 40 रुपए का टोकन यहाँ से कटता है। और इसके अलावा कोई खर्चा नहीं है, खाने पीने की पूरी व्यवस्था है, नहाने की, सोने की पूरी व्यवस्था है। अंकल जी सर आप और कुछ बताओ थोड़ा, किस बारे में? कुछ भी यहाँ की कोई खासियत हो? यहाँ की खासियत तो इस मच्छी की दवा की, हाँ जी हाँ जी हाँ जी, हाँ वो कैसे बनती है दवाई, इसके बारे में अगर आप नहीं, वो फैमिली वाले नहीं बताते हो। अच्छा सर ये बता रहे हैं कि जो अगर हम यहाँ पे पूछना चाहते हैं दवाई कैसे बनती है, ये फैमिली वाले बताते नहीं है। और ये गोपनीयता ही है, बनाए रखना जरूरी है, क्योंकि किसी को इस चीज का वरदान है या कोई चीज है जो भी मिला हुआ है वो उन्हीं के हाथों से ही दवाई काम करती है।
तो और कुछ नया चीज बताएंगे यहाँ के बारे में जी आप? यहाँ पे इस दवा खाने से कई लाखों आदमी अच्छे हुए हैं जी और अपने डॉक्टर बोलते नहीं होते, लेकिन डॉक्टर भी आके यहाँ दला लेते दवा। जी वो लोग बोलते दवा नहीं खाना, हाँ जी उनको अस्थमा रहता, हाँ जी। वो लोग भी आके दला लेते हैं यहाँ पे। जी। देखो सर बता रहे हैं, जो डॉक्टर लोग भी बोलते हैं कि ये ठीक नहीं हो पाएगा, वो भी ठीक होते हैं। मैंने भी यहाँ पे लिया है प्रसाद, कल शाम को भी लिया था और अभी भी मैंने 2 बार ले लिया, क्योंकि मैंने यहाँ पे पहले पता किया है कि सर हमने कल शाम को प्रसाद लिया है और अब दोबारा से ले सकते हो। तो बता रहे थे भाई 4 बार ले लो। उन्होंने मेरे से ये भी पता किया था कि आप आए कहाँ से हो, तो हमने उनको बताया कि हम इतनी दूर से आए हैं, दूर से आने के लिए भी आप प्रसाद डबल बार भी ले सकते हो, 3 बार भी ले सकते हो, वो आपकी इच्छा है। और कुछ दवाई वो साथ भी देते हैं। तो सर आप भी कुछ बोलना चाहोगे थोड़ा? इस मछली की दवाई जी साल में एक बार मृगशिला मास में दी जाती है। वो 7, 8, 9 तारीख में आती है, जून के महीने में, जी जो बारिश पड़ने से पहले होता है। हाँ जी और ये सालों से चलते आ रहा है एक, बस इसके आगे और क्या बताएं। थैंक यू सर, थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका। आपने जो डिटेल में बताया है, और मैं तो जितने भी लोग हमारे इस वीडियो को देखेंगे, GMW टेक्नोलॉजी चैनल को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। वीडियो को शेयर करना इतना ज़रूरी है, क्योंकि जब शेयर करोगे वीडियो को, नरेश थोड़ा इधर को भी दिखाना, हैदराबाद जायसवाल सेवा समिति, जो इनका ये लगा है अपना सीवर लगा हुआ है, इसके बारे में थोड़ा बताओ। तो साथियों इस वीडियो को हद से ज़्यादा शेयर करना, लाइक करो या ना करो वो आपकी इच्छा है। सर ये हर साल लगाते हो आप? हर साल लगा, हर साल लगाते हैं? 2010 से हम लोग लगा बता दिया हो तो 2010 से लगा रहे हैं। तो वीडियो को इतना शेयर कर दो, क्योंकि वैसे तो पहले ही बहुत सारे चैनल हैं, वीडियो चल रहे हैं, मगर हमारे चैनल को भी इतना शेयर करो कि हम भी आपको कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, और हमारा जो डिस्क्रिप्शन में नंबर होगा हम उसमें बता सकते हैं आपको यहाँ के एड्रेस के बारे में। और बाहर मेट्रो स्टेशन है गांधी भवन, उसके बिल्कुल नज़दीक है। और ये जो मोबाइल नंबर है, इन नंबरों पे संपर्क कर सकते हैं सर। इन नंबरों को आप देख सकते हैं, जूम करके दिखा दिए थोड़ा। ये नंबर है 7893804704, और सेकंड नंबर है 9849019311। इन नंबरों पे भी संपर्क कर सकते हैं। ट्रस्ट की तरफ से जो नंबर दिए गए हैं कि यहाँ पे जो मछली का प्रसाद दिया जाएगा, कब और किस टाइम दिया जाएगा, उस हिसाब से आप पूरे भारत से या कहीं अदर और स्टेट से आ रहे हो या अदर कंट्री से आ रहे हो, वहाँ से आप अपना टिकट बुक कराएं, कंफर्म कराएं, फिर आएँ। आप सीधा ही कहीं दूर से आ रहे हैं और ट्रेन में आप टिकट कटा के सीधे चढ़ोगे तो आपको परेशानी होगी, क्योंकि सफ़र बहुत लंबा हो जाता है दूर से आने पे। तो साथियों इस वीडियो के बारे में आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करें। फिर देखते किसी नई टॉपिक के साथ मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद। थैंक यू सर। हाँ जी, हाँ जी करेंगे, अभी करेंगे।